नीचे नहीं बैठ पाते इंडियन में हैं। अभी रॉड है। गर्दन में कितने साल से दर्द है आपको? 3 महीने 3 महीने से बस। बस। अभी और फ्रोजन कमर में शोल्डर 5 साल शुगर की प्रॉब्लम हाँ है। शुगर आपको फ्रोजन शोल्डर वाला क्रैक करने में ऐसे रखिए, ऐसे रखिए। चलिए अब कीजिए नीचे शोल्डर, हाँ छोड़िए लूज, फिर से कीजिए। जब हम इधर प्रेस करेंगे 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 चलिए एकदम लूज छोड़िए, रखिए। ढीला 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 टाइट कर रहे हैं बस। लूज सर नीचे रखिए, टाइट लूज लूज एकदम लूज रखिए सर, ऐसे रखिए ना। हाँ हाँ रखें, हाँ फिर खोलना पड़ेगा ये सब। चलिए सांस लीजिए सर, छोड़ दीजिए लूज लूज, ठीक है। छोड़ तब ऐसे ही होगा।